स्किन हमारे शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन्स है। इसको रेजुनेट करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? कोलेजन जो 30 साल की उम्र के बाद बनना बंद हो जाता है। बायोटिन हमारे हेयर्स और नेल्स के लिए है। विटामिन सी, B2, B6, B3 ये हमें बाहर से लेने होते हैं और ये इस एक सैसे फॉर्म में है। सारी चीज़ें कोलेजन, बायोटिन, विटामिन B2, B6 और B3 इजी टू यूज़, कैरी करना भी आसान है। इसको आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं और ये आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने का काम करता है। चीयर्स टू बूस्ट।